الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين وقال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. سورہ امام حسن مشتبہ علیہ الصلاۃ والسلام کے حوالے سے ہماری گفتگو جاری تھی, اور اپنی اس تیسری نشست کے آغاز سے قبل کل آنے والی اس مناسبت کے حوالے سے کہ جو امام حسن مشتبہ علیہ الصلاۃ والسلام کا روز ولادت ہے, آپ تمام مومنین اور مومنات کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. ہماری بحث یہاں تک پہنچی تھی کہ ہم نے صلح کا جو امام حسن علیہ الصلاۃ والسلام نے انجام دی ہے اس کا معنی سمجھنے کی کوشش کی تھی, اور وہ معنی تحریفات, وہ غلط معنی جو تاریخ کے گزرنے کے ساتھ ساتھ یا خود اس زمانے کے لوگوں کے لیے یہ واضح نہیں ہو پائے تھے, ہم نے اس کو واضح کرنے کی کوشش کی کہ کون سے غلط معنی ہیں اور کون سا صحیح معنی. بیان ہوا کہ یہ صلح اپنے باطن میں ایک فتح کو لیے ہوئے تھی, اور جس کا ذکر ابھی مزید آگے بیان ہوگا. اور یہ کوئی نئی جنگ نہیں تھی, یہ وہی جنگ تھی کہ جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انجام دی, یہ وہی جنگ تھی جو امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام انجام دے رہے تھے. آج امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام حاکم شام کے مد مقابل اسی جنگ کو تسلسل بخشنے کے لیے میدان میں آئے. لیکن وہ کون سے حالات تھے, وہ کیسے حالات تھے کہ جس کی وجہ سے امام کو اس قیام کو تبدیل کرنا پڑا ایک صلح کے اندر. ہم دیکھیں کہ جب امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام کی شہادت واقع ہوتی ہے اور امام حسن علیہ الصلاۃ والسلام اس امامت اور ظاہری خلافت کے منصب پر فائز ہوتے ہیں, کوفے کے جو حالات ہیں, مدینہ کے جو حالات ہیں اور بالخصوص کوفے کے حالات, یہ 5 سال جنگ کے بعد اب دوبارہ کوفہ تیار ہو رہا ہے جنگ کے لیے, اور جتنے اختلافات جو گزشتہ درس کے اندر بیان ہوئے وہ تمام کو مد نظر رکھتے ہوئے اب ہم دیکھیں کہ اس حال میں امام حسن علیہ الصلاۃ والسلام کی امامت کا اور جو ظاہری ان کی امامت اور خلافت اور حکومت ہے اس کا آغاز ہو رہا. ابتدائی 2 ماہ کے اندر امام اسی لشکر کو جو امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام نے حاکم شام سے لڑنے کے لیے تیار کیا ہوا ہے, امام حسن علیہ الصلاۃ والسلام اسی لشکر کو دوبارہ آمادہ کرتے ہیں, اور 2 ماہ کی اس کم ترین مدت کے اندر دوبارہ لشکر آمادہ ہو جاتا ہے تاکہ حاکم شام کے خلاف قیام کیا جا سکے اور اس کے فتنے کو روکا جا سکے. اس لشکر کی سرداری, علمداری اور جو اس کا کمانڈر ہے اس کو امام جب انتخاب کرتے ہیں تو اس شخصیت کا نام ہوتا ہے عبید اللہ ابن عباس. کیوں امام نے اس شخص کا انتخاب کیا؟ پہلی یہ کہ عبید اللہ ابن عباس کے 2 جوان بیٹوں کو حاکم شام نے قتل کیا تھا, اور یقیناً اگر کسی کا گھر والا مقتول واقع ہو جائے تو گھر والوں کے اندر انتقام کی تڑپ اور زیادہ ہو جاتی ہے. لہذا ایک وجہ انتخاب کرنے کی یہ تھی کہ عبید اللہ کے دل میں حاکم شام کا بغض اور نفرت موجود تھی. دوسری چیز کہ عبید اللہ خود بنی ہاشم کے خاندان سے تھے, یہ ایک بہت اہم بات ہے کہ عبید اللہ بنی ہاشم کے خاندان سے تھے, وہ خاندان کے جو شجاعت کے اندر بہت زیادہ مشہور ہے, اور ساتھ ساتھ بنی ہاشم کے اور بنی امیہ کے درمیان جو حق اور باطل کی جنگ ہے یہ کوئی تازی نہیں ہے, یہ پرانی جنگ ہے. لہذا ایک ایسے شخص کا انتخاب کیا جو بنی ہاشم سے تھا. اسی طرح امام کے نزدیک ترین افراد کے اندر یہ شخص شمار ہوتا ہے, عبید اللہ ابن عباس امام کے نزدیک ترین خاندانی اقارب عزیز و اقربا کے اندر شمار ہوتا ہے, اور معاشرے کے اندر ان کی ایک اجتماعی حیثیت موجود ہے. ایک ایسے شخص کا امام انتخاب کرتے ہیں, کس لیے؟ تاکہ حاکم شام کے خلاف جو قیام کیا جا رہا ہے, جو جنگ کی جا رہی ہے, اس کی سربراہی ان کو سونپے. لیکن جب صبح ہوتی ہے, جب لشکر بیدار ہوتا ہے اور چاہتا ہے کہ اب
आमादा हो और हाकिम शाम के खिलाफ इस जंग का आगाज करे, तो अब सारी निगाहें जो लश्कर का अलमदार है, लश्कर का कमांडर है, उसको देख रही होती है, लेकिन वो कहीं नजर नहीं आता। खैमे में जाया जाता है तो देखा जाता है कि खैमे में भी मौजूद नहीं है। आहिस्ता आहिस्ता ये बात लोगों को समझ आ जाती है कि कमांडर भाग चुका है। लेकिन तारीख ने लिखा कि हाकिम शाम ने तकरीबन 10 लाख दीनार, जो आज की अगर हम हिसाब करें सोने में, तो तकरीबन 3,500 किलो सोना उबैदुल्लाह को दिया या उसका वादा दिया। लेकिन सिर्फ पैसा नहीं था कि जो उबैदुल्लाह इमाम हसन अलैहिस्सलाम का साथ छोड़कर चले गए, नहीं, बल्कि और भी वजूहात थी। हमने जो कूफे के लश्कर के हालात को जिक्र किया, हमने बयान किया कि कूफे के हालात किस तरह थे, इमाम का लश्कर किस तरह था, इमाम के मानने वाले किस तरह के थे, जबकि हाकिम शाम के मानने वाले किस तरह के थे, फर्क था। और इसी फर्क को उबैदुल्लाह जंग के अंदर ज्यादा महसूस कर रहे थे। जब उन्होंने देखा तमाम जो इंसान की मादी अक्ल है उसके तहत देखा और कैलकुलेशन की कि आया इस जंग में कामयाबी मुमकिन है या मुमकिन नहीं है, तो नतीजा ये निकला कि इस जंग में कामयाबी मुमकिन नहीं। पूरी रात कश्मकश में रहे और साथ साथ माविया की जानिब से मुख्तलिफ नामे, मुख्तलिफ लेटर्स, मुख्तलिफ ओहदों की लालच, मुख्तलिफ पैसों की लालच, ये तमाम चीजें आती रही और अब उबैदुल्लाह का ईमान मुतज़लज़ल होना शुरू हो गया। एक और चीज वो बनू उमैया का, हाकिम शाम का प्रोपेगंडा था। यानी जितना एक इंसान एक बात के ऊपर यकीन ना रखे और लेकिन उसको बार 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 उस बात को तकरार किया जाए, तो आहिस्ता आहिस्ता उसको जैसे यकीन, अगर उसका ईमान मजबूत ना हो तो उसको यकीन आना शुरू हो जाता। जब मुख्तलिफ प्रोपेगंडे हुए, उबैदुल्लाह ने सोचा कि देखो हालात ऐसे हैं कि जंग जीती नहीं जा सकती, दूसरी तरफ दुनिया है, ओहदा है, पैसा है, कनीजें हैं। एक और पहलू यह कि आखिर में चारों नाचार इमाम हसन अलैहिस्सलाम को भी सुलह करनी पड़ेगी, तो क्यों ना मैं पेशकदमी करूं और इस लश्कर से फरार हो जाऊं और माविया से मिल जाऊं। यह प्रोपेगंडा सिर्फ उबैदुल्लाह के लिए नहीं था, यह प्रोपेगंडा पूरे लश्कर में हो रहा था। जब यह खबर पहुंची, लोग मुतवज्जे हुए, लोगों ने देखा कि सुप्रीम कमांडर जो है इस लश्कर का, जो कमांड कर रहा है, जो जंग को लड़ना है जिसने, वो जब भाग गया तो हमारी क्या हैसियत है। लिहाजा अफवाहें फैलना मजीद तेज हो गई और यह वक्त आया कि अब मस्किन के अंदर जो एक और वहां इमाम के कमांडर, इमाम के नुमाइंदे मौजूद है, जनाब कैस बिन साद वो मौजूद है, जनाब कैस बिन साद वो मौजूद है और इंतहाई पुरजोश, वलवला और ईमान के साथ मुकावमत और इस्तकामत दिखा रहे हैं। बहुत कम लोग हैं कि जो इन अफवाहों से मुतज़लज़ल हुए, लेकिन ये अफवाहें रुकी नहीं, इतना चली कि एक जगह, क्योंकि इमाम के दो लश्कर थे, एक मस्किन के अंदर और एक मदाइन के अंदर, एक जगह ये खबर फैलाई गई कि इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने सुलह कर ली है, एक जगह ये खबर फैलाई गई कि साथ ने सुलह कर ली है, और साथ ये खबर पहले से ही यकीनी थी कि उबैदुल्लाह भी लश्कर छोड़कर जा चुके हैं। ये वो वक्त है कि अब खवारिज ने दोबारा फितना अंगेजी करना शुरू की, खवारिज दोबारा एक्टिव होना शुरू हुए और हालात ऐसे हो गए कि कोई चांस नजर नहीं आ रहा था कि ये लश्कर माविया के खिलाफ कामयाब हो सके। अब ऐसे हालात के अंदर जब इमाम देख रहे हैं कि इतनी मीडिया वॉर इतनी मजबूत हो चुकी है कि अब किसी किस्म की कामयाबी इस लश्कर के बलबूते पर अंजाम नहीं दी जा सकती, तो अब इमाम ने स्ट्रेटजी चेंज की, अब इमाम ने प्लानिंग को तब्दील की। यहां एक सवाल मौजूद है कि इमाम क्यों शहीद नहीं हुए, इमाम कयाम करते शहीद हो जाते जिस तरह इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम शहीद हुए। यहां हमें शहादत का मफहूम और उसका हदफ समझने की कोशिश करनी पड़ेगी। शहीद किस लिए होया जाता है? शहीद इसलिए हुआ जाता है ताकि इस्लाम को बचाया जा सके, ताकि दीन का दिफा किया जा सके, ताकि दीन की हिफाजत की जा सके। लेकिन जब ऐसे हालात हों कि इस्लाम के लश्कर के शहीद होने से, उसके कत्ल होने से पूरा इस्लाम नाबूद हो रहा हो, तो यहां शहीद होना न सिर्फ ये
कि इस्लाम के हक में नहीं है बल्कि इस्लाम की मुखालफत और इस्लाम के खिलाफ एक इकदाम हो जाएगा। लिहाजा इमाम अलैहिस्सलाम इन तमाम चीजों को देखते हैं और जब सुलनामे आना शुरू होते हैं माविया की जानिब से तो इमाम एक ऐसा करारदाद, एक ऐसी करारदाद, एक ऐसा कॉन्ट्रैक्ट उसके सामने पेश करते हैं कि जब आने के उसके बाद आने वाले सालों के अंदर बनू उमैया का चेहरा, हाकिम शाम का चेहरा तमाम लोगों पर आया हो जाए। बस असल हदफ क्या था, वही हदफ कि जो हम इस हमने इस कुरान की जो आयत की तिलावत की उसके अंदर बयान फरमाया। खुदा आलम क्या फरमा रहा है कि या अय्युहल लजीना आमनू इज़ा लकैतुमुल लजीना कफरू ज़हफ़न, ए लोगो जब भी तुम कुफार से मद्दे मुकाबला हो तो तुम्हें हक नहीं है कि तुम पुश्त दिखाकर मैदान से फरार कर जाओ सिवाय दो जगहों के, सिवाय दो मुकामात के, इल्ला मुतहर्रिफन लिक़िताल, या तुम चाहते हो कि इस क़िताल को दोबारा से अंजाम दो, इस जंग को दोबारा से आगाज करो, सही तौर पर अपने आप को मुनज़्ज़म करो और दोबारा से आगाज करो, या ये कि तुम अपने गिरोह से अपने लश्कर से जुदा हो गए हो और उस जुदा होने की वजह से तुम चाहते हो कि अपने लश्कर से मिल जाओ तो अब तुम पीछे हट रहे हो। इमाम हसन अलैहिस्सलाम पहला ऑप्शन इमाम के पास था। इमाम ने एक नई जंग के लिए, एक मुनज़्ज़म जंग के लिए, ताकि एक कामयाब जंग के लिए, एक कामयाब स्ट्रेटजी के लिए इमाम ने इस जंग को रोका। यह सुलह ना इत्तेहाद था, यह सुलह ना इमाम का सर तस्लीम खम करना था, यह सुलह ना ही इमाम अपने हक से किनारा कशी इख्तियार करना था, बल्कि यह सुलह दर हकीकत एक कयाम का मुकदमा था। जिस तरह सुलह हुदैबिया के अंदर खुद इमाम हसन अलैहिस्सलाम के पास जब लोग आए और आकर एतराज किया तो इमाम ने लोगों को बताया कि देखो इल्लतो मसलहत मुआविया इल्लतो मसलहत रसूलिल्लाह, कि मैं ये जो मुसालहत कर रहा हूं, ये जो सुलह अंजाम दे रहा हूं, ये इसकी इल्लत ऐनन बिनफ से ही वही इल्लत है जो रसूल अकरम की सुलह की इल्लत थी, कोई फर्क नहीं है। बस जिस तरह उस सुलह के बाद खुदावंदे आलम ने एक फतह का ऐलान किया, इन्ना फतहना लका फतहा मुबीना, इस सुलह के बाद भी एक कामयाबी इस्लाम के लश्कर को नसीब हुई और वो जंग, वो कामयाबी कि जो इमाम हसन अलैहिस्सलाम जिसका ऐलान कर रहे हैं, वो कौन सी जंग है, वो कौन सी कामयाबी है, वो वाकई करबला है कि अब लश्कर इस काबिल हो गया है कि अब जब बनू मैया के खिलाफ, जब इस्लाम के दुश्मनों के खिलाफ, इन मुनाफिकीन के खिलाफ कयाम करें तो अब इस्लाम के मिटने का सबब ना बने बल्कि इस्लाम की बका और इस्लाम की हयात का सबब बने। लिहाजा ये सुलह दर हकीकत मुकदमत ही वाकई आशूरा का, वाकई करबला का, कि जिसने इस हद तक लोगों को आमादा कर दिया था कि अब जब लोग बनू मैया के खिलाफ कयाम करें और देखें कि कयाम किया जा रहा है तो लोग हक और बातिल के दरमियान तशखीस दे सकें। लिहाजा करबला के वाकये के बाद हम देखते हैं मुसलसल कयाम बनू मैया के खिलाफ होते रहे। खुदावंदे आलम से दुआ है कि खुदावंदे आलम हम सबको सही माना में अहले बैत अलैहिस्सलाम की सीरत को समझने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, इमाम ज़माने के ज़ुहूर में ताजील फरमाए, हमें उनके आवान और अंसार में शुमार फरमाए, उनके ज़हूर का ज़मीना फरहान करने की तौफीक अता फरमाए। खुदावंदे आलम इस इनकलाब इस्लामी को इमाम ज़माने के आलमी इनकलाब से मुत्तसिल फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।